Good morning friends, today we are going to study types of plant. Plants can be divided into three types: standing plants, single use plants and general plants. Now first we see standing plants. It is used again and again whenever a particular situation arises. जब ऑर्गेनाइजेशन में एक पर्टिकुलर सिचुएशन प्रॉब्लम बार बार आती है तो उसके लिए स्टैंडिंग प्लांट्स बनाए जाते हैं। यह स्टैंडिंग प्लांट्स अगेन एंड अगेन रिपीटेडली रिकरिंग नेचर के होते हैं। फॉर एग्जांपल पॉलिसी, प्रोसीजर, मेथड, रूल। एक ही पॉलिसी आप लॉन्ग पीरियड के लिए यूज कर सकते हैं, इसीलिए इसे रिपीटेड यूज प्लान या मल्टी यूज प्लांट्स भी कहते हैं। रिकरिंग यूज, these plants are made by top management for long period of time. The second is single use plant. It is one time plant which is specifically designed to achieve a particular goal. Organization mein koi ek particular goal ya ek particular problem ko solve karne ke liye single use plant banaye jate hain. Ye non recurring nature ke hote hain. Problem solve hone ke baad aapko naye plant ki zarurat hogi. For example budget. Every month the family has a difference in budget. Every year there is a difference in government budget. The same way program and project. These single-use plants are non-recurring nature. These are made by middle and operational labor. That's why it is also called specific use plants. The third is general plants. General plants are neither standing nor single-use plants. फॉर एग्जाम्पल ऑब्जेक्टिव एंड स्ट्रैटेजी। मैनेजमेंट चाहे तो ऑब्जेक्टिव और स्ट्रैटेजी को एक बार यूज करे या यही ऑब्जेक्टिव और स्ट्रैटेजी को बार बार यूज करे। इट इज द विश ऑफ मैनेजमेंट। सो दीज आर जनरल प्लांट्स। आई होप यू हैव अंडरस्टूड दिस टाइप्स ऑफ प्लांट। वी आर गोइंग टू स्टडी द डिटेल्स ऑफ दिस टाइप। वी स्टार्ट विद टाइप्स ऑफ प्लांट। Objective and strategy are general plants, means neither standing nor single use plants. Now what is objective? It is the end which management seeks to achieve within a given time period. Har individual organization ka objective, goal, lakshya hota hai jiske liye ve kaam karte hain. Is objective ko paane ke liye hi ve continuously mehnat karte hain. यह ऑब्जेक्टिव एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड के लिए होना चाहिए और इसमें एक मेजरेबल आउटपुट भी होना चाहिए। इसलिए हम कहते हैं कि ऑब्जेक्टिव्स आर वेरी स्पेसिफिक इन नेचर। फॉर एग्जांपल द ऑब्जेक्टिव ऑफ अ स्कूल मैनेजमेंट इज टू गेट 100% रिजल्ट ऑफ 10th एंड 12th बोर्ड एग्जाम इन द एकेडमिक सेशन 2020-21। इस एग्जाम्पल में स्पेसिफिक टाइम पीरियड है 2020-21 ईयर और मेजरेबल आउटपुट है टू गेट 100% रिजल्ट। सो दिस इज अ स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव। द अदर एग्जांपल इज द ऑब्जेक्टिव ऑफ एन ऑटोमोबाइल डीलर इज टू इंक्रीज सेल बाय 5% इन 6 months। यहाँ स्पेसिफिक टाइम पीरियड है 6 month और मेजरेबल आउटपुट है इंक्रीज सेल बाय 5%। आई होप यू हैव अंडरस्टूड ऑब्जेक्टिव। Now the second is strategy. Strategy is a comprehensive plan. Comprehensive means which includes everything in itself. Comprehensive plan made in response to changes in the business environment to achieve organizational objective. These strategies are formulated by top management. Top management सबसे पहले internal और external environment को consider करता है, क्योंकि हमारे एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के फोर्सेस स्पेसिफिक और जनरल फोर्सेस बहुत ही डायनामिक है। इसमें कंटिन्यूसली फ्रिक्वेंटली चेंजेस होते रहते हैं। इसे कंसिडर करके ही मैनेजमेंट अपनी स्ट्रैटेजी डिसाइड करता है। कॉम्पिटिटर्स एक्शन इज वेरी इंपॉर्टेंट। हमें यह ध्यान में रखना होगा कि हमारा कॉम्पिटिटर क्या कर रहा है और क्या कर सकता है, उसके लिए पॉसिबिलिटी क्या क्या है। Dynamic strategy is dynamic because it is dependent on external environment which is dynamic in nature. Strategy guides for thinking and action. हर काम को सोचने के लिए अपनी strategy को decide करने के लिए हमें thought process करनी होगी. Now the example is defense. Defense में हमें strategy देखने के लिए मिलती है। हम यह ध्यान में रखते हैं कि हमारा competitor क्या कर सकता है, उसकी स्ट्रेंथ और वीकनेस क्या है,
वह क्या एक्शन ले सकता है उसके हिसाब से हम अपनी स्ट्रैटेजी प्लान करते हैं। गेम थ्योरी, गेम चाहे चेस हो या क्रिकेट या और कोई गेम, हम सबसे पहले यह देखते हैं कि अपोजिट पार्टी हमारा कॉम्पिटिटर के लिए क्या क्या पॉसिबिलिटी है, वह कौन सी चाल चल सकता है, उसी के हिसाब से हम एक्शन लेते हैं, अपनी चाल चलते हैं ताकि हम यह गेम जीत सकें। द अदर एग्जाम्पल इज द स्ट्रैटेजी ऑफ जियो वॉज टू प्रोवाइड फ्री कॉलिंग चीपेस्ट 4G इंटरनेट सर्विस टू कैप्चर द मार्केट। जियो जब स्टार्टिंग में आया था तो उनका ऑब्जेक्टिव था टू कैप्चर द एंटायर टेलीकॉम मार्केट। इसके लिए उन्होंने अपनी स्ट्रैटेजी बनाई कि वह फ्री कॉलिंग और सबसे कम रेट में 4G इंटरनेट सर्विस देंगे। इस तरह उन्होंने पूरे टेलीकॉम सेक्टर को कैप्चर कर लिया। थर्ड टाइप ऑफ प्लान इज पॉलिसी। पॉलिसीज आर जनरल स्टेटमेंट दैट गाइड्स थिंकिंग और चैनलाइज एनर्जी towards a particular direction. Policies are derived from objective. Objective से ही policy बनती है, objective तक पहुंचने के लिए ही policy बनाई जाती है। यह policy strategy को interpret करती है। Policies का कोई specific time period नहीं होता, यह लंबे समय तक use हो सकती है क्योंकि यह एक standing plan है। हर level के managers policy बना सकते हैं। किसी भी इशू को सॉल्व करने के लिए पहले से डिसीजंस पॉलिसीज में होते हैं ताकि बाद में कोई कंफ्यूजन ना हो और प्रॉब्लम सॉल्व करने में आसानी हो। फॉर एग्जांपल एडमिशन पॉलिसी, स्कूल और कॉलेजेस अपनी एडमिशन पॉलिसी बनाते हैं कि वह एवरेज स्टूडेंट को एडमिशन देंगे या 80+ 90+ स्टूडेंट्स को ही एडमिशन देंगे। प्रमोशन पॉलिसी, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन अपनी प्रमोशन पॉलिसी बनाती है कि वे सीनियोरिटी बेसिस पर प्रमोट करेंगे या मेरिट बेसिस। लाइब्रेरी पॉलिसी, स्कूल और कॉलेजेस की लाइब्रेरी से बुक्स 7 days या 15 days के लिए इशू होती है ताकि सभी स्टूडेंट्स को टाइम पर बुक मिल सके। रिजर्वेशन पॉलिसी, गवर्नमेंट अपनी रिजर्वेशन पॉलिसी बनाती है ताकि एजुकेशन, एम्प्लॉयमेंट, पॉलिटिक्स में कोई भी डिस्क्रिमिनेशन ना हो, सभी को इक्वल अपॉर्चुनिटी मिले। रिक्रूटमेंट पॉलिसी, ऑर्गेनाइजेशन अपनी रिक्रूटमेंट पॉलिसी बनाती है कि वह अपने ओल्ड एम्प्लॉयज को वैकेंट पोस्ट पर रिक्रूट करेंगे या फिर एडवर्टीजमेंट देंगे या फिर अपने ओल्ड एम्प्लॉयज प्रेजेंट एम्प्लॉयज के रिकमेंडेशन के बेसिस पर उनके फ्रेंड्स या रिलेटिव्स को वैकेंट पोस्ट पर रिक्रूट करेंगे। इसी तरह प्राइसिंग पॉलिसी, कोई ऑर्गेनाइजेशन अपनी पेनिट्रेटिंग प्राइसिंग पॉलिसी बनाती है, यानी जब उनका प्रोडक्ट लॉन्च होता है तो प्राइसेस बहुत ही कम होते हैं, लेकिन जब कस्टमर्स उसे पसंद करने लगते हैं, मार्केट शेयर इंक्रीज होता है तो वह अपने प्राइसेस इंक्रीज कर देते हैं। इसी तरह मैकडॉनल्ड, डोंट गिव फ्रेंचाइजी टू दोज हु ऑलरेडी ओन्स फास्ट फूड रेस्टोरेंट। आई होप यू हैव अंडरस्टूड पॉलिसीज। The fourth type of plan is procedure. Procedure is a chronological sequence of various steps to be taken in order to perform an activity in an efficient manner. Procedure बहुत ही rigid होती है। यह एक standing plan है जो हम बार बार use कर सकते हैं। किसी भी काम को करने के लिए यदि कुछ steps है जो हमें sequence में ही follow करनी है तो उसे procedure कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल प्रोसीजर फॉर प्रोसेसिंग एन ऑर्डर, जब भी किसी रेस्टोरेंट में सेल्फ सर्विस होती है तो कस्टमर को पहले काउंटर पर जाके अपना ऑर्डर देना होता है, फिर पेमेंट करना होता है, तब उसे एक टोकन मिलती है। जब उसका टोकन नंबर डिजिटल बोर्ड पर डिस्प्ले हो तो उस कस्टमर को काउंटर पर जाकर अपना ऑर्डर कलेक्ट करना पड़ता है। दिस इज अ प्रोसीजर। रिक्रूटमेंट प्रोसीजर, जैसे ऑर्गेनाइजेशन में रिक्रूटमेंट प्रोसीजर होती है कि सबसे पहले उन्होंने वैकेंसी एडवर्टीजमेंट न्यूज़पेपर में दी और एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड दिया जिसमें कैंडिडेट अपना रिज्यूम और रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स ऑर्गेनाइजेशन में सबमिट करेंगे। अब इन डॉक्यूमेंट्स को सॉर्ट आउट किया जाएगा और एलिजिबल कैंडिडेट को इंटरव्यू कॉल दिया जाएगा। सो दैट इज रिक्रूटमेंट प्रोसीजर। Now there is a procedure for online shopping, net banking, downloading an app from Google Play Store. इसमें कुछ steps होते हैं जो आपको sequence में ही follow करनी पड़ती है। यदि आपने किसी भी step को omit किया तो आपका objective कभी भी achieve नहीं होगा।
The fifth type of plan is method. A method is a prescribed process in which a particular operation or an activity is performed. मान लीजिए आपके प्रोसीजर में फोर स्टेप्स हैं। अब हर एक स्टेप को करने के तरीके को ही मेथड कहा जाता है। जैसे चैप्टर टू में आपने वर्क स्टडी पढ़ा, जिसमें टेलर ने मेथड स्टडी बताया कि हर एक छोटे से छोटे काम को करने का एक साइंटिफिक मेथड होना चाहिए, जो बेस्ट मेथड है। इस प्रॉपर मेथड को यूज करने से आपके टाइम, मनी और एफर्ट सेव होते हैं और एफिशिएंसी इंक्रीज होती है। एग्जांपल, वैल्यूएशन ऑफ क्लोजिंग स्टॉक। जैसे 11th स्टैंडर्ड में आपने फाइनल अकाउंट्स ऑफ सोल ट्रेडर पढ़ा, जिसमें एडजस्टमेंट में स्टॉक के लिए दो वैल्यूज दी होती है, कॉस्ट प्राइस एंड मार्केट प्राइस। इन दोनों वैल्यूज में से जो वैल्यू कम हो, आप उसे स्टॉक की, क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू कंसिडर करके रिकॉर्ड करते हैं। सो दिस इज वन मैथड। अदर मैथड्स टू वैल्यू क्लोजिंग स्टॉक इज लिफो मैथड। लिफो मतलब लास्ट इन फर्स्ट आउट मैथड। फिफो मैथड, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट मैथड। इसी तरह 11th स्टैंडर्ड में आपने अकाउंटिंग मैथड्स पढ़ी, जो है कैश बेसिस एंड ऑन अप्रूवल बेसिस। द सिक्स टाइप ऑफ प्लान इज रूल्स। रूल्स आर स्पेसिफिक स्टेटमेंट दैट इन्फॉर्म व्हाट इज टू बी डन। यह रूल्स बहुत स्पेसिफिक स्टेटमेंट होते हैं, रिजिड होते हैं, इसमें कोई भी फ्लेक्सिबिलिटी अलाउड नहीं होती। यह आपको बताते हैं कि आपसे क्या एक्सपेक्टेड है, आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है। हर ऑर्गेनाइजेशन में एम्प्लॉयज या कस्टमर्स के लिए रूल्स होते हैं, ताकि एम्प्लॉयज पंचुअल और रेगुलर रहे। कुछ स्पेसिफिक लीव्स ही वह पूरे साल में ले सकते हैं, जिससे ऑर्गेनाइजेशन की एफिशिएंसी इंक्रीज हो। इसी तरह कस्टमर्स के लिए भी रूल होता है कि एक बार प्रोडक्ट खरीदने के बाद वह एक्सचेंज नहीं होगा या एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड में ही एक्सचेंज हो पाएगा। बदले में किसी भी कस्टमर को पैसे वापस नहीं दिए जाएंगे। इसी तरह पब्लिक प्लेस या फैक्ट्री प्रीमाइसेस में हमें रूल मिलता है नो स्मोकिंग। यदि किसी पर्सन ने फैक्ट्री प्रीमाइसेस या पब्लिक प्लेस पर स्मोकिंग की, तो उसे पेनल्टी लगेगी, जुर्माना भरना होगा। इसी तरह ट्रैफिक रूल्स होते हैं, अगर आपने यह फॉलो नहीं किया तो आपको पेनल्टी लगेगी। कोरोना महामारी के दौरान सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट ने कुछ रूल्स बनाए, जैसे मास्क पहनना कंपलसरी है, टू व्हीलर पर आप डबल सीट नहीं जा सकते, कार में तीन लोगों से ज़्यादा नहीं बैठ सकते। अगर आपने इन रूल्स को फॉलो नहीं किया तो आपके अगेंस्ट में एक्शन ली जाएगी, आपको जुर्माना भरना होगा। आई होप यू हैव अंडरस्टूड रूल्स। नाउ द नेक्स्ट टाइप ऑफ प्लान इज बजट। बजट इज द रिजल्ट ऑफ एक्सपेक्टेड रिजल्ट एक्सप्रेस्ड इन न्यूमेरिकल टर्म्स ओवर अ स्पेसिफिक पीरियड ऑफ टाइम। In other words, you can say budget is the comparison of estimated revenue and expenses for a specific time period. इसी estimation की basis पर हम अपने standard plan और actual performance को compare करते हैं और उसे control करने की कोशिश करते हैं. That's why we say budget is a controlling device also. बजट में कुछ न्यूमेरिकल टर्म्स कैलकुलेशन पार्ट होता है, जो एक स्पेसिफिक पीरियड के लिए होता है। बजट सिंगल यूज प्लान है, इसलिए हमें बार बार यह बजट बनाना होता है। जैसे फैमिली बजट, हर महीने आपके पेरेंट्स एक नया बजट प्लान करते हैं। किसी मंथ में मेडिकल एक्सपेंसेस ज़्यादा होते हैं, स्कूल्स के टाइम पर एजुकेशन एक्सपेंसेस ज़्यादा होते हैं, वेकेशंस में ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस ज़्यादा होते हैं। इसी तरह गवर्नमेंट बजट, हर साल गवर्नमेंट को एक अपना नया बजट बनाना होता है। ऑर्गेनाइजेशंस में सेल्स बजट, परचेस बजट बनते हैं। इसी की बेसिस पर ऑर्गेनाइजेशन अपने गुड्स को मैन्युफैक्चर करती है और उसे सेल करती है। यदि गुड्स रिक्वायरमेंट से कम हुए तब भी ऑर्गेनाइजेशन का लॉस होगा, या रिक्वायरमेंट से ज़्यादा हुए तब भी ऑर्गेनाइजेशन का लॉस होगा। इसलिए ऑर्गेनाइजेशन परचेस और सेल्स बजट बनाती है। कैश बजट, कैश इनफ्लो और आउटफ्लो की बेसिस पर कैश बजट बनता है। कैश इनफ्लो हमें तब होगा जब हम कैश सेल्स करेंगे या हमें डेटर्स पेमेंट करेंगे।
इसी तरह कैश आउटफ्लो एक्सपेंसेस का पेमेंट करने पर होगा। हम अपना रेगुलरली कैश बजट बनाते हैं ताकि हमें पता चले कि किसी मंथ में हमारे पास लिक्विडिटी कितनी रहने वाली है। रेवेन्यू एंड एक्सपेंसेस बजट हर ऑर्गेनाइजेशन, गवर्नमेंट, फैमिली अपना अपना सेपरेटली बनाते हैं। इसी तरह पीक सीजन के समय हमें कितने न्यू एम्प्लॉयज लगेंगे और ऑफ सीजन के समय कितने एम्प्लॉयज हटाने पड़ेंगे, यह एस्टिमेशन ही बजट का एग्जाम्पल है। बजट एक सिंगल यूज प्लान है, इसलिए हमें बार बार बजट बनाने की जरूरत पड़ती है। इसी तरह कोरोना महामारी के दौरान गवर्नमेंट ने यह बजट निकाला, रेगुलरली एस्टिमेट किया कि यह बीमारी कितने लोगों को हो सकती है, कितने बेड्स की हमें जरूरत पड़ेगी, कितने लोगों की कंडीशन क्रिटिकल हो सकती है तो कितने वेंटिलेटर्स लगेंगे, कितने डॉक्टर्स, नर्सेस और मेडिसिन की जरूरत पड़ेगी। नाउ द 8th टाइप ऑफ प्लान इज प्रोग्राम। अ प्रोग्राम इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ ऑब्जेक्टिव, पॉलिसी, प्रोसीजर, रूल, टास्क एंड अदर एलिमेंट्स विच आर डिजाइन टू गेट अ सिस्टमैटिक वर्किंग इन द ऑर्गेनाइजेशन। इसका मतलब प्रोग्राम सभी टाइप्स ऑफ प्लान का कॉम्बिनेशन है, मिक्स है, जिसमें ऑब्जेक्टिव, पॉलिसी, प्रोसीजर, रूल सभी कुछ होता है। यह प्रोग्राम वन डे इवेंट हो सकता है, वन वीक और फ्यू मंथ्स इवेंट भी हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल स्कूल या कॉलेजेस में कॉन्सर्ट, फेयर, टीचर्स डे सेलिब्रेशन, चिल्ड्रंस डे सेलिब्रेशन हर साल होता है, लेकिन फिर भी आपको हर बार एक नए प्रोग्राम की, नए प्लान की जरूरत होती है। इसका मतलब प्रोग्राम सिंगल यूज प्लान है। इसी तरह फैमिली में मैरिज सेलिब्रेशन, बर्थडे सेलिब्रेशन होता है। गवर्नमेंट कंस्ट्रक्ट द डैम और ब्रिज विच लास्ट फॉर फ्यू मंथ्स। इसी तरह ऑर्गेनाइजेशन में प्रोडक्शन प्रोग्राम, ट्रेनिंग प्रोग्राम, सेल्स प्रमोशन प्रोग्राम होते हैं। ट्रेनिंग प्रोग्राम में ऑर्गेनाइजेशन ऑन द जॉब ट्रेनिंग, ऑफ द जॉब ट्रेनिंग ऑर्गेनाइज करती है। सेल्स प्रमोशन प्रोग्राम में ऑर्गेनाइजेशन डिफरेंट टूल्स, टेक्निक्स यूज करती है जिससे सेल्स इंक्रीज हो। इसी तरह कोरोना महामारी के दौरान एक दिन का कर्फ्यू, कोरोना वॉरियर्स के लिए पूरे देश में एक फिक्स टाइम पर क्लैप की गई, दीप प्रज्वलित किए गए, इससे हम देशवासियों का उत्साह बढ़ा और हम सब मिलकर इस महामारी का सामना करेंगे। यह सभी प्रोग्राम इवेंट के ही एग्जांपल्स हैं। आई होप यू हैव अंडरस्टूड ऑल द टाइप्स ऑफ प्लान। अब हम एक ऐसा एग्जाम्पल देखेंगे जिसमें सभी टाइप्स का कॉम्बिनेशन हो। द ऑब्जेक्टिव ऑफ अ स्कूल मैनेजमेंट इज टू गेट 100 एडमिशंस इन 11th स्टैंडर्ड। अब इस ऑब्जेक्टिव के लिए मैनेजमेंट की स्ट्रैटेजी है कि वे उन स्टेट्स को फर्स्ट प्रेफरेंस देंगे जिन्होंने इसी स्कूल से 10th स्टैंडर्ड पास किया है। पॉलिसी, स्कूल एडमिशन पॉलिसी है कि 80% या उससे ज्यादा मार्क्स वाले स्टूडेंट्स को ही एडमिशन दिया जाएगा। प्रोसीजर, एडमिशन प्रोसीजर में 4 स्टेप्स है। मान लीजिए पहली स्टेप है कि आपको प्रोस्पेक्टस फिल करना है या फिर ऑनलाइन अप्लाई करना है। सेकेंड स्टेप, स्कूल एक स्पेसिफिक डेट को मेरिट लिस्ट डिस्प्ले करेगी। थर्ड स्टेप, यदि इस मेरिट लिस्ट में आपका नाम है तो आप स्कूल में एडमिशन ले सकते हैं। फोर्थ स्टेप, एडमिशन लेने के लिए आपको एडमिशन फॉर्म फिल करना होगा और फीस का फर्स्ट इंस्टॉलमेंट सबमिट करना होगा। नाउ वी हैव सीन दैट इन दिस प्रोसीजर देयर आर 4 स्टेप्स। नाउ द 5th टाइप ऑफ प्लान इज मेथड। हमारी प्रोसीजर में 4 स्टेप्स है। हर स्टेप को करने के तरीके को मेथड कहते हैं, जो स्कूल स्टाफ और स्टूडेंट दोनों को ही फॉलो करना पड़ता है। जैसे स्टूडेंट्स को एडमिशन फॉर्म में दी गई सभी डिटेल्स फिल करनी होगी, रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट सबमिट करने होंगे, इसके साथ ही फीस का फर्स्ट इंस्टॉलमेंट फीस काउंटर या फिर बैंक में डिपॉजिट करना होगा। रूल, हर स्कूल में एम्प्लॉयज और स्टूडेंट्स के लिए कुछ रूल होते हैं। जैसे स्टूडेंट्स की 75% अटेंडेंस कंपलसरी है, स्टूडेंट को पंचुअल रहना पड़ेगा और स्कूल डिसिप्लिन फॉलो करना पड़ेगा। यदि स्टूडेंट ने यह डिसिप्लिन फॉलो नहीं किए तो उसकी एडमिशन कैंसिल कर दी जाएगी। बजट, हर स्टूडेंट की फीस डिसाइड करने से पहले मैनेजमेंट एक बजट, एक एस्टिमेट डिसाइड करती है कि हर एक स्टूडेंट के पीछे कितना खर्चा होगा। जैसे इलेक्ट्रिसिटी, वाटर बिल,
अदर एमिनिटीज, इन स्टूडेंट्स को पढ़ाने के लिए कितने टीचर्स की जरूरत होगी, इन टीचर्स की सैलरी क्या होगी, इस बेसिस पर ही स्टूडेंट की फीस एस्टिमेट की जाती है। नाउ द लास्ट इज प्रोग्राम। जैसे मैनेजमेंट ने 11th स्टैंडर्ड को फ्रेशर्स पार्टी देने का प्लान किया, यह एक प्रोग्राम है। ड्यूरिंग द ईयर फेयर, कॉन्सर्ट, स्पोर्ट्स डे ऑर्गेनाइज होगा। 12th स्टैंडर्ड के लिए फेयरवेल पार्टी ऑर्गेनाइज होगी। फ्रेंड्स, इसी तरह एग्जाम में हॉर्ट्स में आपको एक साथ कई टाइप्स दिए जाते हैं। आपको लाइन कोड करके इन टाइप्स ऑफ प्लान को आइडेंटिफाई करना है और उसे एक्सप्लेन करना है। If you like this video, like, share and subscribe my channel and press the bell icon to get latest notifications. Thank you.